बाबा दादी अम्मा मुझे छुपा लो, मेरे पीछे पुलिस पड़ा है। अरे बेटा तू टेंशन क्यों ले रहा है, मेरे पीछे छुप जा। ओए जल्दी से बता दो किसने चोर को छुपाया है, अगर झूठ बोलोगी तो तुमको भी सजा होने वाली है। अरे पुलिस अंकल मैंने नहीं छुपाया, आप मेरी तरफ क्यों इशारा कर रहे हो? अरे जल्दी बता, नहीं गोली मार दूंगी। अरे मेरे पीछे तो मेरा पोता है। अरे वाह बच गई तू तो। चल तू बता दे जल्दी से, नहीं तो तुझे भी गोली मार दूंगी। अरे लेकिन दोस्तों पहले लाइक और सब्सक्राइब तो कर दो यार अपने भाई के चैनल को, यार वीडियो को लाइक कर दो। अरे पुलिस अंकल तुमने तो मुझको पकड़ लिया।